हाँ तू किधर से निकलेगी? चल ठीक है, अंदर से मुड़ेगी ना भी। अभी आ जा। फोन चला रही है ना? नहीं मैं वीडियो बना रही हूँ यार बारिश की। चंचल को दिखाऊंगी देख बारिश में। यार इसमें पानी क्यों नहीं आ रहा? हाँ अब आ रहा है। चल तो पकड़ दे।